हेलो फ्रेंड, ये कोरेक्स डी सिरप है जिसका इस्तेमाल आप सूखी खांसी, सर्दी वाली खांसी और गले में खराश में कर सकते हैं। ये अल्कोहल फ्री होता है और ये कोडिन फ्री भी होता है। लेकिन इसके इस्तेमाल के बाद आपको बाइक या ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए क्योंकि इसके इस्तेमाल से नींद आती है। ये 2 ढक्कन 3 बार ली जा सकती है, खाना खाने के बाद ली जाती है। इसकी MRP की बात की जाए तो 170 रुपये अभी की रेट है। और इसे बनाने वाली कंपनी बहुत ही ज़बरदस्त कंपनी है, फाइज़र, जो बहुत ही अच्छी ब्रांड है। तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आपको ऐसी कोई भी परेशानी होती है।